ये बड़ी, ये देखो स्पाइडरमैन कहाँ पे जा रहे हैं? ओ नो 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 नो, ओ माय गॉड, ये देखो स्पाइडरमैन यहाँ पे क्या हो गया? अरे रे रे रे, ओ माय गॉड, ये देखो, लगता है ये दोनों टैक्सी ना रोड पे खड़े करके रखा था, इसीलिए ये वाला गाड़ी उनको खींच के लेके जा रहा है। गाड़ी देखो, ये तो पुलिस वाला म्युनिसिपालिटी वाला गाड़ी है, लगता है इसीलिए टैक्सी को खींच के लेके जा रहे हैं। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, देखो देखो जंजीर लेके दोनों गाड़ी को बांध के रखा है। हो, ये देखो सच में लेके चला गया यार। जाओ जाओ, रुको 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 रुको, ओ माय गॉड, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये क्या हो गया? हेलो, यहाँ पे क्या हो गया था? दोनों टैक्सी को खींच के लेके जा रहे हो जंजीर देके? ओ नो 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 नो, ओ नो, ये देखो, अरे यहाँ पर तो देखो देखो, बहुत अच्छा रिमोट वाला गाड़ी है बच्चों। ये देखो कितना डेंजर है, इस वाला गाड़ी का ए वाला रिमोट, और इस वाला गाड़ी का ए वाला रिमोट, और इस वाला गाड़ी का ए वाला रिमोट। ओ माय गॉड, चलो चलो इनको चालू करो। तो कैसे चालू करेंगे? हो, लगता है यहाँ पर स्विच है। चलो चलो स्विच को ऑन करो। ओहो, ओ माय गॉड, ये देखो इन गाड़ी में क्या है रे? ये तो चार लगता है फिश डिलीवरी देने के लिए जा रहे हैं। हो, यो नमो, ओ माय गॉड, ये देखो उनका पीछे तो धुआं निकल रहा है गाड़ी का पीछे। अरे ये तो बहुत खतरनाक वाला गाड़ी है। जाओ गाड़ी जाओ, फिर पीछे आ जाओ। रुको रुको, धीरे धीरे चलो, धीरे धीरे। ये देखो ये कौन है रे? जाओ, चले जाओ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और तुम डिलीवरी देके आ जाओ, और इनका रिमोट यहाँ पर छोड़ता हूँ, ठीक है? चलो चलो। ओ माय गॉड, इस वाला गाड़ी को भी चला के देखेंगे। ओह बच्चों, वीडियो को लाइक कर दो, ओ बहुत मजा आ जाएगा। ब्रूम ब्रूम चलाएंगे। ओ नो नो नो, रुक जाओ, ये क्या हो गया रे? दोनों गाड़ी एक साथ चल रहे हैं। ओहो, इस वाला गाड़ी का भी स्विच तो ऑन है, इसीलिए लगता है ये भी चलने लग गया था। नो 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 नो, इस वाला रिमोट देके नहीं चलाएंगे। ये देखो रेड कलर वाला रिमोट है ना, इस वाला रिमोट देके चलाएंगे गाड़ी। चलो तो ये देखो स्विच, इनको आगे करेंगे, गाड़ी आगे जाएगा, आगे पीछे आगे पीछे। ओ माय गॉड, ये बहुत डेंजरस है रे। ये देखो उनका आगे वाला चक्का भी इधर उधर होगा। हो, चलो चलो, आगे चलो तो। ओ जाओ, आप चले जाओ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और इस वाला गाड़ी को भी चलो, इस वाला गाड़ी को भी भगा देते हैं, क्योंकि इधर म्युनिसिपालिटी आ जाएगा ना, तो इनको भी पकड़ के लेके जाएगा। चलो चलो, इधर मत रहो, नहीं तो कोई पकड़ लेगा। ओ नो नो नो, ये देखो ये कौन सा गाड़ी है रे? ये तो डांसिंग वाला गाड़ी है। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ये देखो बच्चों, ऐसे वीडियो देखने के लिए लाइक भी किया करो ना। हाँ, सिर्फ तुम लोग सिर्फ वीडियो देखते हो लेकिन लाइक नहीं करते हो ना। लाइक भी कर दो जल्दी, जाओ। ओ माय गॉड, वो तो भाग गया। इनका रिमोट यहाँ पे छोड़ देता हूँ। चलो चलो। ओ नो नो नो, ये देखो ये क्या है रे? अरे हो, इनको बात बोलेंगे। हेलो, डांस करो तो, डांस दिखाओ। अरे नहीं हो रहे। हेलो हेलो, वो लगता है चार्ज खत्म हो गया इसको। हाँ सच में इसका चार्ज खत्म हो गया ना। हाँ ठीक है, शांति में रहो। ओ नो, ये देखो एलिफेंट। अरे एलिफेंट मामा, चलो चलो, इधर क्या कर रहे हो? चलो तो, इनका स्विच किधर है? यहाँ पे स्विच है। ओहो, नहीं चल रहा है क्या? हाँ चलो चलो चलो, झुकुम झुकुम झुकुम, चलते रहो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हाँ चलो चलो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। रुक जाओ एलिफेंट, रुक जाओ, यहाँ पे शांति में रहो, शांति में। और आप ना आपका गाय के दोस्त के पास चले जाओ। हाँ, ये दोनों एक साथ में रहो। ओ नो नो, ये देखो ये क्या है? ये तो मिक्सर ट्रक है। ओ माय गॉड, यहाँ पे मिक्सर ट्रक क्या करे? जाओ जाओ, आप ना आपके जगह में चले जाओ, जाओ जाते रहो। और स्पाइडरमैन, यहाँ पर नहीं रुकना चाहिए, नहीं तो म्युनिसिपालिटी आके पकड़ लेगा, सबको पकड़ लेता है वो म्युनिसिपालिटी ना, बहुत हराम है। जाओ जाओ, चले जाओ, जाओ, रोड पे मत खड़ा रहो।
ठीक है। ओहो ये देखो, ये मोटा मोटा हाथी आ गया, मोटा हाथी, मोटी वाला हाथी आ गया। चलो चलो मोटे हाथी मामा, ये यहाँ पे क्या कर रहे हो? आप भी स्पाइडरमैन के पीछे पीछे चले जाओ, नहीं तो पकड़ लेगा। जाओ जाओ, जाते रहो जाते रहो। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, जाओ। और स्पाइडरमैन मत रुको, जाओ चले जाओ, ठीक है। और कौन है रे? ये देखो वही म्युनिसिपलिटी है ना, इनका गाड़ी लेके आए जा रहे हैं। जाओ, अरे गाड़ी को छोड़ दो ना, टैक्सी को छोड़ दो। अरे नहीं छोड़ेगा ये, क्योंकि ये टैक्सी रोड पे खड़ा रखा था ना, इसीलिए इसको खींच के लेके जा रहे हैं। ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए लाइक भी किया करो और सब्सक्राइब भी करो। हाँ हाँ, जाओ लेके, बाय बाय। और कौन है रे? इस वाला रिमोट कौन सा गाड़ी का? चलो तो इनका गाड़ी देखते हैं। छू मन तो छू। ये देखो उस वाली रिमोट का तो ये लगता है, ये देखो रिमोट से चलाता हूँ। तो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, चलो चलो डांस दिखाओ डांस दिखाओ। बहुत अच्छा। ओ रुको रुको, इनके लिए वो गाड़ी बुलाइए, राम पर गाड़ी, और इनको निकल के भेज देंगे। चलो चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओ माय गॉड, हो गया क्या? डांस दिखाया। हाँ चलो तो उन गाड़ी को बुलाते हैं, स्पाइडरमैन। ओ माय गॉड, ये देखो स्पाइडरमैन आ गया। अरे रे ये देखो स्पाइडरमैन आ गया। और स्पाइडरमैन गोली मत मारो आप, ठीक है? उनको हम भेज देंगे आपके साथ। अरे पीछे मत जाओ, आगे मत जाओ, आगे मत जाओ, नहीं तो एक्सीडेंट हो जाएगा। ओहो पीछे जाओ पीछे जाओ, थोड़ा आगे आ जाओ। और थोड़ा पीछे जाओ। ओ नो नो, इसमें धुआं निकालेंगे, देखो गाड़ी से, गाड़ी के पीछे देखो धुआं निकल रहा है। ओहो बहुत अच्छा है बहुत अच्छा। पीछे आ जाओ, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। अरे गोली मत मारो गोली मत मारो, रुको। इनको ना इनके साथ भेज देंगे, जाओ जाओ। आपको इसका गाड़ी में लोडिंग कर दिया। और स्पाइडरमैन आप नीचे उतर जाओ, नीचे उतर जाओ, इनके साथ मत जाओ, नहीं तो आपको क्या मंदर मामा को गोली मार दोगे। हो इस वाला गाड़ी को आगे जाने देते हैं। जाओ जाओ चले जाओ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बाय बाय। ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए लाइक किया कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय बाय।